कल शाम को मैंने ना जिम स्किप कर दिया क्योंकि तबीयत भी अच्छी नहीं लग रही थी और मौसम बारिश वाला लग रहा था, तो मेरा मन नहीं किया। तो मैंने सोचा कि अगर जिम नहीं जा रही हूँ तो बच्चों के लिए ना इवनिंग का स्नैक्स ही बना लेती हूँ। तो मैंने पैनकेक बनाने की तैयारी शुरू कर दी और जब तक पैनकेक की तैयारी शुरू करी थी ना तब तक अनु भी ऑफिस से आ गए और वो बाबा को रेडी करा के बाहर साइकिलिंग के लिए लेके गए। तीथू ना ट्यूशन से आकर ही पहले अपनी फ्रेंडों के साथ खेलने चली गई थी। तो मैंने पैनकेक बनाने के लिए मैदा, दूध, पीसी चीनी, वेनिला एसेंस और लास्ट में बेकिंग पाउडर डालकर बैटर रेडी किया और एक एक करके पैनकेक बना लिया। तो बाहर जाकर मैं मम्मा और बाबा को बुलाने गई तो बारिश सब तक स्टार्ट हो गई। दोनों भाग कर आए और अपने अपने पसंद का सिरप डालकर खाने लगे। अगर आपको मेरा ये ब्लॉग अच्छा लगे तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें।